तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है बॉलीवुड के अभिनेता गोविंदा को जिनके पैरों में भाई साहब मंगलवार को गलती से रिवॉल्वर चल गई और इनको गोली लग गई। जी हाँ दोस्तों, उनके प्रशंसकों ने बताया कि गोली निकाल दी गई है और उनकी हालत अब पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर भी है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने भी भाई साहब इनसे संपर्क करके इनके स्वास्थ्य के बारे में हमसे पूछा, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। एक तरीके से भाई साहब हर सुख दुख में भाई साहब सबको काम आना ही चाहिए। बाकी आप लोग भी इनके लिए प्रे जरूर करना भगवान से कि जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, बिकॉज ये मतलब अपने तो सबसे अच्छे एक्टर हैं, लाइक सबसे अच्छे हीरो हैं। बाकी आपको गोविंदा सर कैसे लगते हैं आप लोग कमेंट करके जरूर बताना।